बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हम दर्दपुरा से वापस निकल चुके हैं। अभी आप वापसी का जो सफ़र है वो आप देखोगे। ये आप लोकेशन आप चेक कीजिए, वहाँ पे पूरा गांव जो है वो बिल्कुल नज़र आ रहा है वहाँ से। वो आप देख सकते हो लोग कहाँ पे रहते हैं। ये चेक कीजिए आप, ये मकान देखिए पुराने टाइप का मकान है। फिर बस ना और से नेरवा हाँ तीर बचाऊं तो आपको पोस्ट Kırın gelsin arayışın. Hepsi gelmek ister. Neler olsun gelsin. Görüşürüz. Falay geçti. Canım falan. रुको एक कहीं, रुको एक कहीं। तीत तुम चपागा तुम द्राया दो मज अगर अकिस बाइक रुकाव बेकिस रुको पान पनी आद कर
आज का जो वीडियो है ये मैं यहीं पे इख्तिताम कर रहा हूँ। आई होप कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो दीजिए इजाज़त, मिलते हैं किसी एक और वीडियो में।